किसी भी स्टेशन के लिए जनरल टिकट, प्लेटफॉर्म टिकट, मासिक टिकट के लिए स्टेशन से 25 मीटर की दूरी से लेकर 20 किलोमीटर तक परिक्षेत्र में बुक किया जा सकता बहुत बढ़िया बात है यार, ताकि बोली आर बेटू बोल में परेशानी कोई बात ना हो हॉल का बैठना कोई आ रहा है सब वाटी जान तो उतार उठता है किसी के बैठा भाई साहब आदमी आ जाओ आप उठाओ चारों जाओ मैं तो खुद ने सीट दी ना, ये पूरी खाली पड़ी है। आप हमारे माथे आ रहे हो यार। आए आप तो ये भी ढंग से नहीं बोले और आप भी ढंग से नहीं बोले। ढंग से कैसे नहीं बोले? आप नहीं आप भी करो, आप गाड़ी आई करो क्या? बात करो मत करो। बैठो ना ढंग से, पूरी सीट पे बैठो ना। आप बुढ़िया बीमारी थोड़े से किसका एडजस्ट करो। नहीं ये बोल रही हूँ मैं, लेडीज आएगी, एक लेडीज आएगी बैठे ना बच्चों को। आप किसका देना यार बच्चों को? कोई आ रहा है क्या आपके? भैया कोई भी नहीं आ रहा। अभी जब हो जाएगी आप ये बोल आ जा भैया। मैं कह रही हूँ आप बैठो, एक सीट आएगी, ये बोल रही हूँ। हाँ मैं सुन ही नहीं रही इतनी देर से। एक बात पहले एडजस्ट हो गया तो आप मुझे बताओ ना पता मैं ना क्या कहा आपको। मेरी पिताजी की दूसरी गाड़ी आप बैठ जाएगी वो तो मेरी टेंशन है। आप इधर आ रहे तू इधर बैठ जा, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। नहीं आएगी तो आप बैठ जाना। 40 मिनट का रास्ता है अपना, तो लाके सबके पहले हम उतरेंगे। कोई बात हम तो भाई साहब पूरे जीवन मतलब 7-8 साल कम देर हो गया।